तो फ्रेंड्स, हम रियल स्ट्रीट फूड्स के कुछ अल्टरनेट ट्राई करने वाले हैं। तो जैसे पास्ता का अल्टरनेट है ये पैकेट पास्ता, और पानी पूरी का अल्टरनेट है पैकेट पानी पूरी, और नूडल्स। अब देखते हैं अपने टेस्ट को मैच करा पाते हैं या नहीं। तो सबसे पहले हम ट्राई करेंगे भाई नूडल्स, और देखते हैं भाई निकलता क्या क्या। नूडल्स में से हमें सॉस मिलती है, चिल्ली सॉस, टोमेटो सॉस, रियल लाइफ में। लेकिन इसमें देखते हैं भाई इसमें कुछ चुर्री टाइप निकला है। ये देखिए, ये निकली है। खा के देखते कैसा लग रहा। नाइस, तगड़ी चीज है भाई। नूडल्स, 5 रुपए के नूडल्स। पानी पूरी, पानी कैसे भरा होगा इसमें, देखते हैं। ओ, पानी पूरी निकल आई। जलजीरा दिया हुआ इसके साथ। बतासा खा के ट्राई करते हैं। खट्टे मीठे बतासे हैं। पानी है ना, ऐसा जलजीरा ट्राई कर नहीं सकते हो। पास्ता तो मेरा फेवरेट है। नाश्ता में पास्ता। सॉस। सबसे ऊपर चीज पास्ता को